नमस्ते, गुड मॉर्निंग, वेलकम वेलकम टू द ऑनलाइन क्लास। वेल माय डियर फ्रेंड, यस्टरडे वी हैव एलोबरेटली डिस्कस्ड प्रेजेंट परफेक्ट। टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट, इट्स रूल्स एंड यूसेज, प्लीज टेक इट। पास्ट परफेक्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल सी द स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस V3 प्लस ऑब्जेक्ट और कंप्लीमेंट। एग्जाम्पल, आई हैड रिटेन अ लेटर। हियर यू सी, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ पास्ट पास्ट परफेक्ट। सो हेयर यू कुड सी पास्ट परफेक्ट टेंस, यूज ऑफ पास्ट परफेक्ट। सी द स्ट्रक्चर, सी द स्ट्रक्चर, द फॉर्मूला दैट इज सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस V3। So, past perfect is used. So, we may say that past perfect is used to, is used to express To express a past action, एक है past action को express करते हैं, the result result of which result of that is still continued and you continue. Here you see, we may say that past perfect is used to express a past action that began in the past and is continuing up to the present time. ठीक है, past perfect, it denotes an action which has been completed. Number two, it denotes an action which
which had been completed which had been completed at some time in the past before another action was started. Here you see, past perfect is used to denote an action which had been completed at some time in the past. Past में ही खत्म हुआ है, लेकिन किसी काम के स्टार्ट होने के पहले वो खत्म हो चुका है. The train has left. Example देखिए. The train had left before they reached the station. समझ में आ रहे हैं ना? The train had left before they reached the station. I had finished my work when Ali came to see me. The patient had died before the doctor came. ये सारे examples को लिखिए. Please note down. मैं लिखता हूँ. Please see. See the example. The train had left before they reached the station. यहां पर देखिए बेटा, here this, look at this example. In the given example, the Sunday dinner, it is indicating an action जो कि complete हो चुका है. The train has left. गाड़ी जा चुकी थी. Before मतलब पहुंचने के पहले. आप पहुंचे भी नहीं थे कि गाड़ी जा चुकी थी. Before they reached the station. तुम स्टेशन पहुंचने ही वाले थे कि गाड़ी जा चुकी थी. बिफोर अनदर एक्शन हैज स्टार्टेड, तुम्हारा अनदर एक्शन जो था वो स्टेशन पहुंचना था, लेकिन ट्रेन पहले ही जा चुकी थी. तो द ट्रेन हैड लेफ्ट बिफोर दे रीच द स्टेशन. सो द अबव एग्जांपल डिनोट्स एन एक्शन विच हैज बीन कंप्लीटेड
at some point time in past before another action has was started. Ek aur example dekhe. One more example. Example number one. Example number two. The patient had died. The patient had died before the doctor. Before the doctor came. Here you see. This is another example. Here you see the another example. Please see the another example. The patient had died before the doctor came. It also shows here the given example, the example number two, denotes an action that had been completed. Completed kab? At the some point in the past time. Before the another action. Before the doctor came, another action was started. अभी वो मरीज पहले ही मर चुका था. The patient had died. Doctor आया, सिर्फ उसको चेक किया, डेड घोषित कर दिया, वो तो मर चुका था. ठीक है ना? तो आप इसमें पास्ट परफेक्ट का यूज को आप समझ गए. दूसरा रूल देखिए, नेक्स्ट रूल. नेक्स्ट रूल perfect, please note down rule number two. Past perfect is used to indicate used to indicate the completion complete completion completion of an action completion of an action by some point of time in the past. It is also used to show the occurrence the O double C U R
ANCE occurrence of two events, one after another. Here you see, past perfect is also used to indicate the completion of an action. कैसा जो काम खत्म हो गया, कंप्लीट हो गया, कंप्लीशन ऑफ एन एक्शन, सम पॉइंट ऑफ द टाइम इन पास्ट, पास्ट में वो काम खत्म हो चुका है, ठीक है ना, उसके लिए हम इंडिकेट करते हैं. ये दो एक्शंस के शो अकरेंस ऑफ टू इन इवेंट, दो इवेंट को साथ में दिखाने के लिए हम लोग करते हैं इसका. एग्जाम्पल मैं पहले भी दे चुका हूं आपको. आई हैड कंप्लीटेड माई ग्रेजुएशन इन 1986. आपने लिख लिया, मैं एग्जाम्पल लिखता हूं. Okay, please note down. Okay, please note down and write the example. I had completed my 8th standard in 1999 में. आप क्लास 8 में थे, 2000 में 9th में आए एंड 2001 में 10 में है. तो क्या होगा कि आई हैड कंप्लीटेड माय 9th इन 2000, ठीक है. आई हैड ऑलरेडी हर्ड द न्यूज ऑफ इंडियाज विक्ट्री इन हॉकी. आप पहले से सुन चुके हैं तो इसका आपने देख लिया. अब आइए फॉर्मूला पर. नेक्स्ट सीधा अनदर फॉर्मूला हम कैसे यूज करते हैं. सब्जेक्ट प्लस हैड, सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस वी थ्री प्लस कॉम्प्लीमेंट. मैंने पहले भी आपको बताया, ठीक है. ये आपको स्टेटमेंट, सेंटेंस ऑफ स्टेटमेंट. अब आइए इंट्रोगेटिव में कैसे लिखेंगे कि हैड प्लस सब्जेक्ट, हैड प्लस सब्जेक्ट प्लस V3 प्लस कॉम्प्लीमेंट. एग्जाम्पल देखिए, हैड द पेशेंट. जब हम क्वेश्चन बनाएंगे हैड द पेशेंट Had the patient died before the arrival, before the arrival of the मेडिकल हेल्प. क्या देखिए,
सी द सेंटेंस। इंट्रोगेटिव में हम ऐसे यूज करेंगे, यहां पर इंट्रोगेटिव क्वेश्चन मार्क हो गया, इंट्रोगेटिव मीन्स क्वेश्चन मार्क, पॉजिटिव और इंट्रोगेटिव फिर निगेटिव, कैसे पास्ट परफेक्ट का इंट्रोगेटिव में कैसे यूज करेंगे, एट द पेशेंट डाइड बिफोर द अराइवल ऑफ द मेडिकल हेल्प, क्या मरीज मर चुका था मेडिकल हेल्प मिलने के पहले, ओके नेक्स्ट, हैड द थीफ रिटर्न टू द फॉरेस्ट, हैड द थीफ रिटर्न टू द फॉरेस्ट आफ्टर किलिंग द किंग, थ्री क्वेश्चंस रिकॉल, हैड द थीफ या हैड द रॉबर रिटर्न टू द फॉरेस्ट आफ्टर किलिंग द किंग, ये आपका हो गया। अब देखिए इंट्रोगेटिव में डब्ल्यू एच से शुरू करेंगे, फिर नेक्स्ट क्या होगा, सब्जेक्ट जब हु रहेगा तो हु प्लस हैड प्लस सब्जेक्ट, हु है सब्जेक्ट प्लस वी थ्री प्लस कॉम्प्लीमेंट। अभी सेंटेंस का एग्जाम्पल आप देखेंगे, प्लीज लुक एट द एग्जाम्पल, हु when the your subject is who had run away with all the money, देखिए who had run away, रन अवे विथ ऑल द मनी, यानी आप देखिए हु जो है वो सब्जेक्ट हो गया और ये हेड हो गया, हु क्या हो गया इसमें सब्जेक्ट हो गया, ये हेड प्लस सब्जेक्ट, तो हु ऑल्सो इज ए सब्जेक्ट, तो हु प्लस हेड फिर सब्जेक्ट, Who had run away with all his money? Who had not paid his back dues? किसने अपना पिछला बकाया नहीं दिया था, ठीक है ना, हु हैड नॉट पेड हिज बैक ड्यूज, ठीक है। अब दूसरा आइए, व्हाट और हुम के साथ, What whom plus had का what रहेगा, whom रहेगा, had रहेगा, उसके बाद plus क्या रहेगा, subject रहेगा, subject रहेगा प्लस वी थ्री रहेगा,
प्लस कॉम्प्लीमेंट रहेगा। अब देखिए व्हाट या हुम हम कर सकते हैं, व्हाट व्हाट हैड यू डन, व्हाट योर मदर हैड डन बिफोर योर फादर रिटर्न फ्रॉम द ऑफिस, ठीक है ना। व्हाट हैड योर मदर, योर मदर इज द सब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखिए व्हाट से मैं व्हाट सब्जेक्ट आइए, व्हाट हैड सब्जेक्ट क्या, व्हाट हैड योर मदर इज द सब्जेक्ट, योर मदर, व्हाट हैड योर मदर डन बी थ्री डू डिड डन डन, व्हाट हैड योर मदर डन बिफोर बिफोर योर फादर फादर रिटर्न रिटर्न फ्रॉम द ऑफिस फ्रॉम द ऑफिस। देख रहे हैं व्हाट से यूज, व्हाट योर मदर, व्हाट हैड, व्हाट के बाद हैड है, व्हाट हैड योर मदर, व्हाट प्लस हैड या हुम प्लस हैड उसके बाद सब्जेक्ट, ठीक है ना। हुम हैड द टीचर, हुम हैड द टीचर, अभी अब देखिए हुम क्या हुआ इसमें, हुम के बाद हैड उसका सब्जेक्ट, तो हुम हैड द टीचर आप लिखिए, प्लीज नोट डाउन, हुम हैड द टीचर प्रेज्ड फॉर ऑनेस्टी, शिक्षक ने ईमानदारी के लिए किसकी प्रशंसा की, शिक्षक ने किसके लिए प्रशंसा की थी, तो हुम हैड द टीचर, हुम हैड द टीचर प्रेज्ड फॉर हिज ऑनेस्टी, हुम हैड यू फॉरगेटन टू इनवाइट, तुमने किसको नहीं इनवाइट किया था, देखो हुम हैड यू भीतरी का फॉरगेट का भीतरी फॉरगेटन फॉरगेट फॉरगॉट फॉरगेटन, हुम हैड यू फॉरगेटन टू इनवाइट, अब इसमें कोई भी चीज लगा सकते हैं, ऑन योर बर्थडे पार्टी तो यहां आप देख रहे हैं कि व्हाट और हुम के साथ हमने कैसे प्रयोग किया। अब इसी तरह से आइए व्हेन वेयर टाइम के लिए, व्हेन वेयर Why, how, plus had, plus subject, plus V3, plus complement. See, ध्यान से देखें, see the structure. See the structure. It is refers to place, time, reason,
formula is where, when, when, where, why, how. Examples देखिए. Please note down the examples. Please note down the example. Please note down the example. Where had Asha? Where से देखिए place का कहाँ? Where had Asha spent her free time before she came to Patna? How had the British ruled India? How had the British ruled in India? How had they prepared a nice program? How had they prepared a nice program? Why had Mr. Khanna divorced his wife? देखिए सबके साथ बन रहा why के यहाँ why क्या हुआ? Why के बाद had. तो why had subject क्या हुआ? Mr. Khanna. V3 divorced. Completion क्या हुआ? Her wife. ठीक है. Why he had not listened to his father? अब देखिए why के बाद क्या कहता है? Why plus had. तो why had subject क्या हुआ? Father. Why had he not, he is the subject, not listened. ये क्या हो गया? V3 listened का past, V3 listened his father's words. So my dear children, by those above examples you can see that how present perfect is used. Present perfect is used in positive, negative and interrogative. In negative, subject plus had plus not. Interrogative, all we have discussed. So we may say that, so if you have any query, as the time is running out, if you have any query, please ask. And homework is that, please write three sentences.